स्वागत है फ्रेंड हमारे YouTube चैनल में। काफ़ी दिन लॉकडाउन चलने के बाद हमारे पास एक ऑर्डर आया है यामाहा का एक कीबोर्ड। ये उड़ीसा से एक कस्टमर ने ऑर्डर किया था, तो उनको भेजना है। ये देखिए, ये इसका मॉडल है PSR E263। बहुत बढ़िया सा कीबोर्ड है। तो ये कस्टमर नहीं आ पाया, उन्होंने कह रहे कि हमको कुरियर में भेजना है, तो हम इसीलिए तैयारी किया। तो प्रोडक्ट रेडी है हमारे पास। इसको भेजने के लिए कुरियर भी सर्विस चालू है। हम काफ़ी दिनों से ये बाहर से भेज रहा है। ये कस्टमर भी बोल रहे हैं कि सर हमको इसको भेजना है, तो इसलिए हम इसको लाया। कुरियर में हमको भेजना है इसको उनके पास। तो ये कीबोर्ड ये देखिए, न्यू एकदम बॉक्स पैक है। यामाहा का कीबोर्ड है, बढ़िया सा कीबोर्ड। चलिए आप, तो ये देखिए, इसमें सब डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। और ये यामाहा का देखिए वारंटी कार्ड, 1 साल का वारंटी है इसमें। ये वारंटी कार्ड लगा हुआ है। ये बजट में देखिए, सस्ते बजट में काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। बहुत ही अच्छा टोन्स है इसमें, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार हम चेक करके इसको दिखाएंगे और अनबॉक्सिंग भी हो जाएगा, ताकि पूरा डिटेल्स आपको मिल जाए। चलिए इसको हम अभी ओपन करते हैं। तो ये देखिए, हमारा कीबोर्ड खुला हुआ है। ये है हमारा कीबोर्ड। ये दोनों तरफ स्पीकर है साउंड के लिए। इधर सब कुछ वॉइस टैग एंड जो भी है टोन्स वगैरह चेंज करने के लिए सभी इसमें देखिए। और 400 टोन है, 400 टोन है इसमें। ये पावर स्विच बहुत ही इंडियन टोन्स जो भी है ज़्यादा से ज़्यादा इसमें डाला हुआ है। ये स्टार्टिंग के लिए, बिगिनर्स के लिए तो बहुत बढ़िया है। फिर भी कोई प्रोफेशनल के यूज कर सकते हैं इसको। बढ़िया सा एक ये देखिए, इसमें अब आपको आउटपुट लाइन या आक्स इन सभी कुछ दिया है। 12 वोल्ट का 12 वोल्ट का एडाप्टर लगेगा इसमें। ये पीछे का कंडीशन है। इसमें देखिए, बैटरी डालने के लिए इसमें जगह का किया हुआ है। 1 2 3 4 5 6 बैटरी। चलिए इसके बाद हम देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। ये बॉक्स में एक मैनुअल दिया हुआ है और एक नोटेशन के लिए यहाँ पे सेटिंग होगा ये ऐसे। चलिए हम दिखाते हैं आपको। ये कुछ ऐसे फिटिंग हो जाएगा इसमें आप नोटेशन बुक रख के मटेरियल देख सकते। और है इसके अंदर एडाप्टर। ये 12 वोल्ट का एडाप्टर है। यामाहा का ओरिजिनल एडाप्टर दिया हुआ है। चलिए अभी इसको पावर डाल के हम ऑन करेंगे और उसका टोन्स सुनेंगे। हाँ तो फ्रेंड्स, पावर डाल दिया। अभी ये पावर स्विच है, ये देखिए ऑन हो चुका है। अभी इसको वॉल्यूम है, ये वॉल्यूम
ये देखिए, इसमें सब टोन्स वगैरह सब कुछ दिया हुआ है। चलिए दोस्तों, अभी अनबॉक्सिंग ख़त्म हो गया। आपको इस वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि इसके आगे और भी हम इस तरह का म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट का आपको दिखा सकते और आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और आप हमारे साथ डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा कांटेक्ट नंबर डिटेल्स दिया हुआ रहेगा, वहीं से आप नंबर लेके पूरा आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए, थैंक यू।